इंदौर में टीआई के 27 वर्षीय बेटे की कार्डियक अरेस्ट से मौत हो गई। उसे न्यूज़पेपर पढ़ते पढ़ते खांसी आई थी, जिसके बाद उसकी तबीयत बिगड़ी। परिजन उसे लेकर तुरंत हॉस्पिटल पहुंचे, लेकिन उसके पहले ही वह दम तोड़ चुका था। मौत के बाद परिजन और रिश्तेदार स्तंभ हैं। मृतक युवक का नाम हर्ष भदौरिया, उम्र 27 वर्ष, निवासी नवरतन बाग है। उसके पिता महेंद्र सिंह भदौरिया महू थाने में पदस्थ हैं। वे शहर के कई थाना क्षेत्रों में प्रभारी रह चुके हैं। जानकारी मिली कि तबीयत बिगड़ने के बाद परिजनों ने डॉक्टर को बुलाया, लेकिन उन्होंने हर्ष को अस्पताल ले जाने को कहा। हॉस्पिटल में डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। हर्ष मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग परीक्षा की तैयारी कर रहा था और परिवार का एकलौता पुत्र था। उसकी बड़ी बहन की हाल ही में शादी हुई है। थाना पलासिया पर आज दिनांक OMY से सूचना पर मर्ग पंजीबद्ध किया गया था, जिसपे मृतक पिता श्री महेंद्र सिंह भदौरिया, जो 17 नवरत्न बाग कॉलोनी के रहने वाले हैं, सूचना पर थाना पलासिया पर मर्ग पंजीबद्ध कर मृतक के शव का पोस्टमार्टम OMY से करवाया गया है। जो प्रथम दृष्टया मृतक की मृत्यु हृदयघात से होना प्रतीत होती है। मृतक की उम्र 27 वर्ष है। अभी मृतक के परिजनों के कथन उल्लेख नहीं किए हैं। मृतक के परिजनों का कथन उल्लेख करने के बाद बाकी चीज़ों का खुलासा किया जाएगा। हृदयघात से मृत्यु होना प्रथम दृष्टया प्रतीत हो रही है। क्या बैकग्राउंड है परिवार का क्या देखना है? परिवार अभी परिजनों के कथन के आधार पर या परिजनों का कथन उल्लेख करने के बाद भी स्थिति स्पष्ट की जाएगी।